अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारे पास सैमसंग का सेट है। इसके अंदर एक साइड पे स्पीकर चल रहा है और दूसरी साइड पे नहीं चल रहा है, जैसे कि ये देखिए। ठीक है, ये एक साइड पे साउंड आ रहा है और ये दूसरी साइड पे नहीं आ रहा। तो हम इसको कैसे फाइंड करेंगे? हम आईसी की तरफ आएंगे, यहाँ पे हम इसकी ग्रिड चेक करेंगे। तो देखिए ग्रिड हमें मिल रही है लेकिन इसमें साउंड नहीं मिल रहा। तो अब हम क्या करेंगे, इसका लेफ्ट राइट साउंड ऑफ है। जो एक साउंड जो पहुंच रहा है उसको हम दूसरी साइड पे दे देंगे तो हमारा साउंड दूसरा भी ऑन हो जाएगा। अभी देखिएगा, मैं जंप करा के दिखाता हूँ। ये हमारे साउंड की पिन है और ये हमारी दूसरी साइड की ग्रिड है। आज जो कुछ भी हुआ है ऐसे हुआ है या उसकी वजह से, ये देखिए अस्पताल में पड़ी। ये हमारा जंपर है। अगर हम यहाँ से यहाँ तक जंप करेंगे तो हमारा बकवास बंद कर, दोनों साइडें ऑन हो जाएंगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना।